क्या आप जानते हैं कि गिलोय को आयुर्वेद में अमृता यानी अमृतत्व देने वाली जड़ी बूटी कहा गया है। गिलोय बॉडी की इम्यूनिटी को नेचुरली इतना बूस्ट कर देती है कि छोटी मोटी बीमारियां पास भी नहीं आती। यह खास तौर पर वायरल फीवर, सर्दी, खांसी और एलर्जी से बचाव में बेहद असरदार होता है। रोजाना गिलोय का सेवन बॉडी को डिटॉक्स करता है, आपके खून को साफ करता है, जिससे चेहरे पर नेचुरल ग्लो आता है और स्किन प्रॉब्लम धीरे धीरे खत्म हो जाती है। गिलोय लीवर को हेल्दी रखता है और डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत बनाता है, जिससे भूख बढ़ती है और खाना अच्छे से डाइजेस्ट होता है। डायबिटीज के मरीजों के लिए भी गिलोय फायदेमंद है, क्योंकि ये ब्लड शुगर लेवल को नेचुरली कंट्रोल करता है।